भाग चलते हैं। And where will we sleep? Assalamualaikum, beautiful and more beautiful people out there. What's up guys? I hope you are all doing well. And पता है सीन क्या है? सीन ये है कि आज मैंने सोचा क्यों ना व्लॉग बनाया जाए. एंड आई थिंक कि जब इंसान बड़ा होता है ना तो वो रिस्पॉन्सिबल हो जाता है. सेम मेरे केस में हो गया है कि अब मैं जब भी घर से निकलता हूँ मैं सीट बेल्ट लगाता हूँ. मुझे नहीं पता क्यों, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है सीट बेल्ट लगाना. एंड नॉट बिकॉज ऑफ ट्रैफिक प्लीज़, बिकॉज आई फील कि सीट बेल्ट लगाना सेफ्टी है. तो मैंने सोचा ये बात आप लोगों तक पहुंचना चाहिए. एंड आई होप कि आपको टाइम लैप्स अच्छा लगा होगा. एंड देखते हैं आज क्या क्या होता है. टुडे इज़ रेनी डे, संडे रेनी डे. एंड आज बहुत सारे काम हैं जो मुझे निपटाने हैं. हर दिन होते हैं तो आज कुछ ज़्यादा ही है, क्योंकि आज घर के प्लस बाहर के काम दोनों मिला के होते हैं संडे के दिन. तो ये सीन से सो फाइनली बारिश का मौसम ख़त्म हो गया. एंड सो बेसिकली ये जो ब्रिज है ना ये अभी तक नहीं बना. एंड मेरी इंजीनियरिंग भी ख़त्म हो गई. एंड तब से मेरी इंजीनियरिंग को 4 साल हो गए ख़त्म होने को. एंड ये ब्रिज अभी भी नहीं बना. कमरवारी एरिया में है. एंड ये है कमरवारी चौक जो कि हमेशा क्राउड रहता है. लेकिन हमने इसका भी जुगाड़ ढूंढ लिया. मैं आपको दिखाता हूँ. ठीक है, जुगाड़ लगा है HD कैमरा. ये देखो हम यहाँ से जाएंगे. समझा कि ये है शॉर्टकट. ये यहाँ से शॉर्टकट है. यहाँ से आपको कोई ट्रैफिक नहीं मिलेगा. तो और जुगाड़ भी है. ठीक है. एंड ये गलियाँ मुझे ना बचपन की मेमोरीज याद दिलाती है. तो ये सीन है कि मैं शोरूम पहुँचने वाला हूँ. तो आगे आपको मेरा शो